यो खेत शुरू हो गया उरत है। जीता पे खड़े थे नहीं उतना गाड़ी रोक के, देखो ये 5 फुट पानी हो रहा भाई साहब। देख लो थोड़ा लगना उधर जाओ, थोड़े लगे जल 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 हो रहा है। इस साइड भी देखो पूरा गांव तक जमा, बेवड़ नाका एक हो रहा जी सबका, फसलें को दिख दी। देख लो जी जड़ा तक नजर जा, होड़े तक पानी है पानी। ये शामी अपना खेत में कमरा है, कमरा में भी पानी बढ़ गया जी, 1-1.5 फुट पानी हो रहा है देखो।